वेलकम टू एग्ज़ाम विवेचना। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके समक्ष लाया हूँ HPJOIT की जो टाइपिंग टेस्ट था उसको आज से कंडक्ट किया गया था। जो फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है उसको आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। यहाँ पर कुछ एक पेपर होंगे जिन्हें आपके समक्ष प्रस्तुत करूँगा मैं। यहाँ पर जो आपका समय रहना था टाइपिंग के लिए तो वो आपको मिलेगा 10 मिनट का, और जो आपकी कंपल्सरी स्पीड थी वो थी 30 WPM, अर्थात जो आपको 30 वर्ड पर मिनट में टाइप करने थे। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके ये पेपर दिखा देता हूँ, आपको इसे आगे एग्ज़ाम में काफ़ी लाभ मिलेगा। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे किस प्रकार का पूछा गया था और किस प्रकार के यहाँ पर स्ट्रोक्स थे। ये पहला है, इसके बाद मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। यहाँ पर आप इसकी इंस्ट्रक्शन को भी पढ़ सकते हो, इंस्ट्रक्शन में क्या क्या पूछा गया था या बताया गया था। यहाँ पर जो कुछ वर्ड्स बहुत बड़े बड़े थे, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, जिसमें बच्चों को काफ़ी सी। ये दूसरा था, तीसरा दिखाता हूँ आपको।